हे गाइस, दिस इज सार्थक एंड यू आर वाचिंग मोडेक्स टेक। स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक और नई वीडियो के अंदर। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले हैं एक फुल सेटअप गाइड। जी हां, अंडर ₹60,000 आपको पूरा का पूरा पीसी बिल्ड बताने वाला हूं और साथ ही में आप लोगों को मैं पेरिफेरल्स भी सजेस्ट करने वाला हूं। मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस भी इसके अंदर इंक्लूडेड होने वाले हैं। और मैंने नोटिस करा यार, लोग आजकल फुल पीसी बिल्ड को ज्यादा पसंद कर रहे हैं इन कंपैरिजन टू जो हम सिर्फ पीसी ही बिल्ड कर देते हैं। तो शायद हो सकता है मैं बाद में ऐसी काफी सारी पीसी बिल्ड वाली वीडियोस लाता रहूं जिसके अंदर यार पेरिफेरल्स भी इंक्लूडेड होंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम इस चीज के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों फटाफट से इस वीडियो को अब हम शुरू करते हैं। सो गाइस यार, मेरे चैनल के ऊपर ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में ही बात करी जाती है। तो अगर आप लोगों को भी इंटरेस्ट है ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट के अंदर तो जरूर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि हम ऐसी कमाल की यार वीडियोस बनाते रहते हैं पीसी रिलेटेड। और साथ ही में यार घंटे को भी दबाओ, क्योंकि यार बहुत लोग घंटा नहीं दबाते, फिर कहते हैं भाई नोटिफिकेशन नहीं आ रही। घंटा दबाओगे भाई तभी नोटिफिकेशन आएगी मेरी अगली नई कमाल की वीडियो की। तो अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हमारे पीसी बिल्ड के बारे में। इस पीसी बिल्ड के ऊपर आप गेमिंग तो यार बहुत ही ज्यादा आराम से कर ही लोगे, साथ ही साथ अगर आप स्ट्रीमिंग भी करना चाहते हो आप वो भी कर सकते हो, और साथ ही साथ अगर आप एडिटिंग जैसा काम करना चाहते हो ना तो आप वो भी यार बहुत ज्यादा आराम से कर पाओगे। तो अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं सबसे पहले हम प्रोसेसर के बारे में कि हमने कौन सा सीपीयू यूज करा है। तो हमने इसके अंदर यूज करा है Ryzen 5 का 2600, जो कि यार बहुत ज्यादा अच्छी इस समय वैल्यू में ऑफर कर रहा है, क्योंकि अब 3600 आ चुका है। भले एक जनरेशन पिछला है, बट यार जिस प्राइस पॉइंट के ऊपर आता है ना, जो हमें वैल्यू या ऑफर कर रहा है इस समय, वो बहुत ज्यादा कमाल की है। इस प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इसके अंदर मिलती है हमें 3.6 गीगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक, 4.1 गीगाहर्ट्ज के ऊपर ये टर्बो करता है, 6 कोर और 12 थ्रेड मिलते हैं। हाइपर थ्रेडिंग इसके अंदर हमें देखने को मिल जाती है। बहुत लोग कहेंगे Ryzen 5 3500 ले लो, लेकिन नहीं, हाइपर थ्रेडिंग होने से ये फायदा होता है कि अगर हम बैकग्राउंड में कोई दूसरा प्रोसेस रन कर रहे होते हैं तो वो जो सारे अगर हम मल्टीटास्किंग जैसा काम करते हैं ना, जैसे बैकग्राउंड में मैंने कहा कि अगर हमारा स्ट्रीमिंग प्रोसेस चल रहा है साथ में हम अपने गेम्स को खेल रहे हैं, तो यार ये जो 12 थ्रेड मिलते हैं ना, ये जो हमें SMT मिलती है, साइमल्टेनियस मल्टी थ्रेडिंग, ये हमें बहुत ज्यादा हेल्प करती है और कहीं ना कहीं जो हमारा एक्सपीरियंस होता है ना वो थोड़ा स्मूथ हो जाता है। अगर आपको नहीं पता इस चीज के बारे में कि हाइपर थ्रेडिंग क्या होती है, इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका ऑलरेडी, ऊपर आई बटन में मैं वीडियो दे रहा हूं। अच्छा, ये जो प्रोसेसर है इसकी एक और खास बात है, वो ये है कि यार हम इसको ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। सिंस यू नो Ryzen के जितने भी प्रोसेसर्स हैं हम उनको यार ओवरक्लॉक कर सकते हैं, तो आप इसको ओवरक्लॉक करके इसके पोटेंशियल को थोड़ा और हाई ले जा सकते हो। और साथ ही साथ आप लोगों को बता तो इसकी प्राइस जो इस समय चल रही है वो लगभग चल रही है 12,500 रुपए से लेकर 13,000 रुपए, मतलब 12,500 से लेकर 13,000 रुपीज का इजिली आप लोगों को ये मिल जाएगा। अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हमारी रैम के बारे में। तो इसके अंदर मैंने यूज करी है कॉर्सर की तरफ से वेंजेंस LPX 8GB रैम की, टोटल 2 स्टिक्स। बहुत ज्यादा अच्छी रैम है, हर बार रिकमेंड इसलिए करता हूं क्योंकि यार ये ओवरक्लॉक भी बहुत ज्यादा आराम से हो जाती है। हीट सिंक जो इसके ऊपर मिलती है वो बहुत ही ज्यादा यार अच्छी है, और इस समय इसके जो प्राइस चल रहे हैं वो भी काफी अट्रैक्टिव चल रहा है। यही नहीं, अगर आप ओवरऑल कोई और ब्रांड की भी लोगे वैसे उसकी भी प्राइस लो चल रही है, बट यार ये रैम मैं इसीलिए रिकमेंड करता हूं क्योंकि यार ये है इतनी बढ़िया, ठीक है, ओवरक्लॉक बहुत ज्यादा आराम से हो जाती है। और इस रैम की अगर मैं प्राइस के बारे में बताऊं तो लगभग 5,500 रुपए के अंदर आप लोगों को टोटल 16GB रैम मिल जाएगी। एक टाइम हुआ करता तो बहुत महंगी आया करती थी, अब सिर्फ 5,500 रुपए में आपको 16GB रैम मिल जाएगी। बहुत ज्यादा यार कमाल की बताओ, और आपको 8GB रैम की टोटल 2 स्टिक्स यार लेनी है। अब बात करते हैं हमारे मदरबोर्ड के बारे में। तो मदरबोर्ड इसके अंदर मैंने यूज करा है B450 Pro VDH Max मदरबोर्ड, जो कि आता है MSI की तरफ से। बहुत ज्यादा अच्छा मदरबोर्ड है, 6,500 रुपए की प्राइस पॉइंट के ऊपर आता है। अगर आप थोड़ा बहुत ओवरक्लॉक करना चाहते हो ना अपने प्रोसेसर को तो आप डेफिनेटली यार कर सकते हो इस मदरबोर्ड का यूज करते हुए। अगर थोड़ा हैवी ओवरक्लॉक करना चाहते हो तो फिर आपको बजट बढ़ा के B450 Tomahawk Max लेना पड़ेगा। अगर चाहते हो तो इसकी भी लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। और भाई बता रहा हूं, मैं जितने भी प्रोडक्ट्स और जितने भी कंपोनेंट्स इस वीडियो के अंदर मैं सजेस्ट करने वाला हूं ना इस पीसी बिल्ड के अंदर, सभी के लिंक्स मिल जाएगी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो वहां से जाके आप डेफिनेटली यार इन कंपोनेंट्स को बाय कर सकते हो। अब बात करते हैं हम ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। देखो इसी चीज के अंदर सबसे ज्यादा लोगों को इंटरेस्ट आता है, लोगों को जब पीसी बिल्ड देखना होता है, तो इसके अंदर मैंने यूज करा यार एनवीडिया की तरफ से GTX 1650 सुपर। हाल फिलहाल में बिल्कुल लेटेस्ट ग्राफिक कार्ड है, बहुत ज्यादा कमाल की वैल्यू ये हमें ऑफर कर रहा है इस समय। RX 570 को तो टक्कर देने आया ही है ये मार्केट में, लेकिन साथ ही साथ जिस प्राइस पॉइंट के ऊपर ये हमें वैल्यू ऑफर कर रहा है और जो परफॉर्मेंस मिल रही है ना वो बहुत ज्यादा कमाल की है। 1080p के ऊपर आप अल्ट्रा सेटिंग्स लगा लो, कोई भी गेम खेल लो, आराम से आप 60 प्लस तो FPS अचीव कर ही लोगे बहुत ज्यादा आराम से, ठीक है। लगभग आपके जो फ्रेम रेट होगे 60 से लेके 70, 60 to 70 मेंटेन होते रहेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी। बात करें इस ग्राफिक कार्ड के बारे में तो ये ग्राफिक कार्ड जो नए ट्यूनिंग आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड है, और इसके अंदर जो हमें एनकोडर मिलता है ना वो नया वाला मिलता है। जी हाँ, तो अगर आप स्ट्रीमिंग करना चाहते हो ना तो आपको जो नया वाला एनकोडर होगा ट्यूनिंग आर्किटेक्चर के साथ जो आता है वो बहुत ज्यादा हेल्प करेगा स्ट्रीमिंग के अंदर। अब बात करें हम इसकी
मेमोरी के बारे में, तो इसके अंदर हमें मिलती है टोटल 4 GB रैम की वीडियो मेमोरी, जो कि GDDR6 टाइप की है, जो कि बहुत ज्यादा कमाल की बात है। GDDR5 को हटा के आपके GDDR6 लगा दी गई है। और बात करूं इसके मेमोरी इंटरफेस के बारे में, तो है 128 बिट का मेमोरी, क्लॉक है इसकी 12 GB PS की। और आप अपने पसंद के किसी भी ब्रांड के GTX 1650 सुपर के साथ जा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लगभग 14,000 रुपए से लेके 14,500-15,000 रुपए के आसपास में ये ग्राफिक कार्ड आप लोगों को मिल जाएगा आराम से। अब बात करते हैं हम स्टोरेज के बारे में, तो स्टोरेज के लिए इसके अंदर मैंने यूज करी है वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से ग्रीन 240 GB की SSD। लगभग हम लोगों को 2,300 रुपए की देखने को मिल जाती है। और साथ ही साथ आप लोगों को एक 1 TB की हार्ड ड्राइव भी यूज करनी है, जो कि आएगी वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से ब्लू। दोनों मिला के लगभग आप लोगों को 5,000 रुपीज में यार काम हो जाएगा। इस पीसी बिल्ड के लिए यार 450 वॉट विल बी मोर देन इनफ। तो इस पीसी बिल्ड के लिए मैंने यूज करी है कॉर्सर की तरफ से VS450, जो कि अपने आप में यार काफी अच्छी पावर सप्लाई और लगभग 2,400 रुपए की हमें देखने को मिल जाती है, यानी 2,400 रुपीज। कैबिनेट के बारे में बात करूं तो आप अपनी पसंद की कोई भी 3,000, 3,500, 3,000, 3,500 रुपीज की कोई भी कैबिनेट ले सकते हो। एंटेक की NX310 ले सकते हो, बहुत बढ़िया कैबिनेट है। साथ ही साथ आप एंटी स्पोर्ट्स की ICE 200 TG भी ले सकते हो। और फिर से बता रहा हूं, हर एक कंपोनेंट की लिंक मिल जाएगी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर। अब बात करते हैं हम पेरिफेरल्स के बारे में। देखो जो मैंने इसके अंदर मॉनिटर यूज करा है ना, वो आता है भाई LG की तरफ से 22 MP 68VQ लेजेंडरी मॉनिटर है। हर गली चौराहे में सबके पीसी बिल्ड के अंदर यूज होता हुआ मिलेगा, क्योंकि भाई ये है इतना कमाल का। मेरे पीछे रखा हुआ है भाई, मैं खुद पर्सनली यूज करता हूं, बहुत बढ़िया मॉनिटर है। आप भी लो, सजेस्ट करता हूं भाई, हाईली और हाईली रिकमेंड करता हूं आपको भी जाके बाय करो इसे, बहुत बढ़िया मॉनिटर है। लगभग आप लोगों को 7,500 रुपए के आसपास में मिल जाएगा। मतलब इसकी प्राइस जो है थोड़ी ऊपर नीचे होती रहती है, कोई एग्जैक्ट इसकी प्राइस रहती नहीं है। 7,000 से लेके 8,000 रुपए, या फिर कभी कभी थोड़ा महंगा भी मिल रहा होता है 8,200-300 रुपए का। इसके बीच में इसकी जो है प्राइस ऊपर नीचे होती रहती है। तो पेरिफेरल्स की भी लिंक मिल जाएगी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर, यानी इस मॉनिटर की मिल जाएगी। और साथ ही साथ आप कीबोर्ड और माउस के बारे में बात करूं तो कीबोर्ड आपको इसके अंदर यूज करना है कॉस्मिक बाइट की तरफ से CBGK12। ये कीबोर्ड भी मैं पर्सनली यूज करता हूं और मैं मानता हूं दिस इज वन ऑफ द चीपेस्ट कीबोर्ड, जो कि मैकेनिकल है और ब्लू स्विचेस के साथ आता है। बहुत बढ़िया यार, हमें मतलब जो एक्सपीरियंस होता है ना भाई गेमिंग का इसके ऊपर, वो बहुत बढ़िया रहता है। और ओवरऑल जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो पूरी मेटल की बना के दी गई है, तो इससे ज्यादा और क्या लोगे भाई। 1,700 रुपीज का हमें देखने को मिल जाता है। बात करूं मैं माउस के बारे में, तो माउस इसके अंदर आप लोगों को यूज करना है यार एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से GM300। बहुत ज्यादा कमाल का माउस है, हाल फिलहाल में मार्केट के अंदर आया है और बहुत बढ़िया ये हमें वैल्यू ऑफर कर देता है। लगभग 1,200 रुपीज के आसपास में हमें देखने को मिल जाता है। तो बस दोस्तों, पूरा पीसी बिल्ड अब हो चुका है। फुल पीसी बिल्ड ये था 60,000 रुपीज के अंदर, जिसके अंदर मैंने पूरा पीसी बताया और साथ ही साथ आप लोगों को बताया मैंने पेरिफेरल्स भी। और सब्सक्राइब कर लेना भाई चैनल को, क्योंकि हम ऐसी कुछ कमाल कमाल की वीडियोस बनाते रहते हैं। और मेरा गेमिंग चैनल भी है, उसकी लिंक मिल जाएगी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर, उसको भी जाके आप सब्सक्राइब यार कर सकते हो। तो मैं मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।